ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਕੱਢਣ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਕੀ ਆਪਣਾ ਮਾਮਲਾ ਬੱਚਾ ਕਾਫੀ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਕਾਫੀ ਲਗਭਗ 2 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿ 15 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਖਬਰ ਪਾਈ ਸੀਗੀ ਨੈੱਟ 'ਤੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ NRI ਵੀਰ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਹੈ ਵੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ 70,000 ਰੁਪਏ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ 3-4 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਲ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਰਮੀ ਦਾ ਅਫਸਰ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2 ਰੁਪਏ ਖਾਤੇ 'ਚ ਪਾਏ ਆ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ 2,000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਫੇਕ ID ਬਣਾ ਕੇ ਪਾਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਲਿੰਕ ਸੈਂਡ ਕੀਤਾ ਲਿੰਕ ਜਦੋਂ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ 20,000 ਦੀ 2 ਟ੍ਰਾਂਸੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈਆਂ 40,000 ਰੁਪਏ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕਿਆ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 40,000 ਰੁਪਏ ਵਾਪਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਬਾਹਰ NRI ਵੀਰ ਬੈਠੇ ਆ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਹੈ ਬੱਚੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਦਦ ਕਰਨ ਤਾਂ ਜੋ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦਾਖਲ ਕਰਵਾ ਕੇ ਇਸਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਵੇ ਹੁਣ 5 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫੋਨ ਕਾਲ ਹੋਈ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬੱਚੇ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇਖੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਕੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚ ਹੈ ਜਾਂ ਝੂਠ ਹੈ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਤੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ 40,000 ਰੁਪਏ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦੇ 40,000 ਅਸੀਂ ਇਕੱਠਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਾਡੇ 20 ਕਿਤੇ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਪਿਆ ਤੁਸੀਂ 10,000 ਹੋਰ ਰੁਪਏ ਸੈਂਡ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ 50,000 ਰੁਪਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੀ ਸੈਂਡ ਹੋਏਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ 10,000 ਦਾ ਹੋਰ ਫਰੋਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਦੁਬਾਰਾ 10,000 ਰੁਪਏ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਅੱਜਕੱਲ੍ਹ ਜੀ ਗਲੋਬਲ ਪੰਜਾਬ TV ਦੇਖ ਰਹੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਸ ਮੌਕੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਦੇ ਸਰਹੱਦੀ ਪਿੰਡ ਚੂੜੀਵਾਲਾ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਗਲੋਬਲ ਪੰਜਾਬ TV ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਖਬਰ ਨਸ਼ਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀਗੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਗੁਰਦਿਆਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਇਲਾਜ ਲਈ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਮਦਦ ਦੀ ਗੁਹਾਰ ਲਗਾਈ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਖਬਰ ਨਸ਼ਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਵੀਰਾਂ ਅਤੇ NRI ਵੀਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਕੁਝ ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਨ ਪਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਦੱਸਣ ਮੁਤਾਬਕ ਬੀਤੇ ਦਿਨ ਇੱਕ ਫਰੋਡ ਵੱਲੋਂ ਫੋਨ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ 40,000 ਰੁਪਈਆ ਉਹ ਕੱਢ ਲਿਆ ਗਿਆ ਜੋ ਪੈਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਬੱਚੇ ਦੇ ਇਲਾਜ ਲਈ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਸਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਘਰ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹੀ ਘਰ ਆ ਜਿੱਥੋਂ ਦਾ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਦਿਆਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਲੜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਪਿਛਲੇ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਮੰਜੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਦਿਆਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਲੜ ਰਿਹਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਮਦਦ ਦੀ ਗੁਹਾਰ ਲਗਾਈ ਗਈ ਸੀਗੀ ਪਰ ਇੱਕ ਫਰੋਡ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਪੈਸੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਇਸ ਬੱਚੇ ਦੇ ਇਲਾਜ ਲਈ ਰੱਖੇ ਸਨ ਉਹ ਇੱਕ ਫਰੋਡ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕੱਢ ਲਏ ਗਏ ਫਰੋਡ ਕਰਦੇ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਡਾਲ ਦੇਤੇ ਹੈ ਪੈਸਾ ਇਤਨੇ ਕੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਭਗਵਾਨ ਕੀ ਕਸਮ ਖਾ ਕੇ ਬੋਲ ਰਹਾ ਹੂੰ ਇਸਸੇ ਬੜੀ ਕੋਈ ਕਸਮ ਨਹੀਂ ਖਾਉਂਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਨੇ ਅਣਜਾਣੇ ਨੇ ਪੈਸਾ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਕਨਫਰਮ ਪੱਕਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਕਿ ਬੱਚਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਮੈਨੇ ਇਨਕਾ 40,000 ਦੇ ਲਿਆ ਚਲ ਹਾਂਜੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਸ ਜੀ ਜੀ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਆ ਰਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਐਕਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੂਪੀ ਗੋਲਡ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਸ ਨੂੰ ਹਮ ਖੇਡਦੇ ਹਮਨੇ ਇਸਕਾ 40,000 ਰੁਪਏ ਲੈ ਲਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਭਈਆ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਹਮਨੇ ਜੋ 40 ਲਿਆ ਨਾ ਅਭੀ ਤੱਕ ਹਮਨੇ ਇਸਮੇ ਸੇ 4 ਰੁਪਏ ਨਹੀਂ ਨਿਕਾਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਿਕਾਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜੋ ਆਪਣਾ ਜੂਪੀ ਗੋਲਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ 50,000 ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਬ ਇਸਮੇ ਸੇ ਪੈਸਾ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਤੋ ਇਸਕਾ ਹਮਨੇ 40,000 ਖੇਡਾ ਤਾਂ ਉਹ ਹਮਾਰੇ ਕੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਪਾਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਭਈਆ ਇਸੇ ਲਈ ਹਮ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇਨਸੇ ਬੋਲ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰ ਔਰ ਕਰ ਦੋ 20,000 ਕਾ ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਬੋਲ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਹਮਾਰਾ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ये हमें 50,000 होता है तब ये निकलता है और अभी आप या तो आप मेरे लिए 10,000 रुपए और डेबिट कराओ तब आपका पैसा लौटा पाऊंगा ऐसे तो नहीं लौटा पाऊंगा मैं पैसा 10,000 और करें यस भाई 50,000 में आपकी भगवान की कसम खा के बोलता हूं 50,000 तो हो जाएगा ना तब आपका पैसा लौटा पाऊंगा नहीं सर ये आप दोबारा से फ्रॉड कर रहे हो हमारे साथ नहीं भैया फ्रॉड नहीं कर रहा हूं नहीं अगर नहीं चाहिए भैया मेरे पास तो नहीं हो पाएगा इस तरीके से कोई मैं आपको ये बोल रहा हूं चलो ठीक है हमारा तो चला गया पैसा आप नहीं करेंगे मैं ये बोल रहा हूं सर मेरी बात सुनो एक बार मेरी बात एक मिनट मेरी बात सुनो जब आपका 40,000 चला गया ना हां जी आपका ऑलरेडी जा चुका है 40,000 जा चुका कोई वो नहीं है हां जी हां तो आप ये समझ लीजिए कि मेरा 50 गया है जी
मैं अपना, मैंने बोल दिया ना, मैं अपने भगवान की कसम खा के बोल रहा हूँ, गीता पे हाथ रख के बोल रहा हूँ, आपका जितना पैसा मेरे पास आएगा उतना ही आपका पैसा लौटाऊंगा, ये मेरी मजबूरी है। 50,000 से कम नहीं निकला, नहीं निकला कहीं से, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार उनसे रिक्वेस्ट कर रहा था कि एक बार और कर दो, एक बार और कर दो, इसलिए कर रहा था कि पैसा निकल जाएगा आप मेरा। ऐसा करें, हाँ आप ऐसा करें, हम आप हमें 60,000 रुपये कर दे, 60 कर दे आप, हम मुझे कर दे 60,000 रुपये, हम पे भी विश्वास करो, हम आपको 50 रिवर्स कर देंगे, जो भी बोल रहे हैं भैया वो मैं 10। आपको, मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, मैं आपको 60 कैसे कर दूँ, इसके अंदर पैसा फंसा है, मैं इसमें से तो हो आपके ही नहीं पास सकता ना, अगर आपने इसमें से कहीं नहीं किसी और का भी फ्रॉड किया होगा, आपके खाते में भैया, करोड़ दो करोड़ जो भी हो सकता है, आप एक बार भैया 60,000 जो कर दो, मैं आपको भैया दस मेरी हजार मैं बात आपको सुनो, रिवर्स भाई कर भाई दूंगा। भाई साहब मेरी बात सुनो, हम लोग फ्रॉड करते हैं ना, हम अकाउंट में पैसा कभी नहीं रखते हैं, ठीक है, फ्रॉड हाँ जी बिल्कुल, करने वाला कभी अपने अकाउंट से काम नहीं करता है, हम्म, दो नंबर का अकाउंट होते हैं वो कभी भी बंद हो सकते हैं, उनमें एक रुपये नहीं रखते हैं इसलिए, ठीक है, ठीक है भैया, हम अपने अकाउंट से कोई काम नहीं करते, नहीं अपना अकाउंट हम रखते हैं, चलो अगर सर, अपने अकाउंट से, अगर हम अपने अकाउंट से करेंगे और अपना अकाउंट हम हम तो रखेंगे आपको यही तो बता हम रहे हैं, तो अगर इनमें बच्चे पकड़ को में आ एक जाएंगे दिन ना, 1-2 दिन में एडमिट नहीं किया तो बच्चा घर में मर जाएगा, ऐसी आप तो मैंने दुनिया भैया, कहाँ पर देखो, आपको कीड़े पड़ेंगे, कीड़े पड़ेंगे आपको, मैं आपको बोल रहा भैया हूँ, मैंने, भैया आप कुछ भी बोलो, कुछ नहीं बोलो, मैंने आपसे बोल दिया, जो मेरी मजबूरी है मैंने आपको बता दिया, ठीक है जो आपको आपने कराना है वीडियो तो हो देखी जाएगा, है नहीं तो ना, कोई, वही बच्चा, उसको मैच करके देख लो आज की वीडियो को, वही बच्चा, कोई और बच्चा नहीं मैंने डाला है, नहीं भैया कोई बात नहीं, उसी मेरे को वीडियो समझ देख में आ गया, के। मैंने देख लिया, मैं आपका विश्वास कर रहा हूँ, ठीक है, फिर मैं एक ये और नहीं बोल विश्वास रहा हूँ कर कि आप लो, झूठ बोल रहे हो, आप 60,000 डाल दो, आपको 10,000 मैं पैर, किससे डाल दूँ आपको, मैं ये बोलो मैं आपको 60,000 की, मैं तो आप एक फ्रॉड करने वाला बंदा हूँ, मैं आपको 60,000 पे डाल सकता हूँ, क्या आपको लगता है क्या, मैं तो आपको रिक्वेस्ट ठीक है बोल ना, रहा हूँ, रिक्वेस्ट डाल रहा नहीं हूँ मैं कि एक आप, बच्चा नहीं गरीब नहीं है, सर अगर मेरी बात अमीर सुनो होता, करोड़पति होता तो कोई बात नहीं, चला गया तो चला गया, भैया, ऐसे नहीं होगा ना, अगर ऐसे हम अगर करोड़ बंदे होकर भी काम को 60,000 थोड़े डालेंगे, आपका ही पैसा लौटा सकते हैं, हमें ऐसा नहीं हो पाएगा जो हम आपको डाल देंगे अपने, इसीलिए देखो हम आपने आपसे वीडियो लड़ रहे देखी है, उसमें बच्चे की कंडीशन भी देखी है, पिंड के गांव के लोग भी बोल रहे हैं, आपने फिर भी फ्रॉड किया, हम कैसे विश्वास कर रहे हैं, 10 और कैसे डाल दें, भैया, कोई बात नहीं, आपको विश्वास नहीं है तो फिर रहना, तो हम क्या करें, हमारी मजबूरी है, 50,000 से कम इसमें से निकल नहीं पाएगा, हमारा अभी जो आपका 40,000 खींचा है वही नहीं निकला है, अगर वो नहीं निकलता तो हम आपको निकाल के रख लेते ना उनको, हमारा तो निकल गया ना, हमारे पास तो हाँ गया, नहीं आप 40,000 आपने दो वो तो ट्रांजैक्शन की ठीक, है 20-20 हज़ार की, वो तो ठीक है, आपका तो निकल गया, मैं समझ रहा हूँ, ऐसा क्या मिलता है आपको, गरीबों को लूट कर कुछ, क्या कुछ साथ आपका जाएगा तो, आपके साथ है, आपको तो निकल गया, मैं समझ रहा हूँ, आपका तो निकल गया, मैं भी आपसे हकीकत बता रहा हूँ और आप समझ नहीं मैं रहे भी हो, आप आपको नहीं समझ हकीकत रहे, बता रहा हूँ, एक गरीब बच्चा है जिसके माता पिता की डेथ हो चुकी है, उसके भी किडनी खराब थे, जिसके चाचा की भी डेथ हो गई है, ताया की भी होगी, दोनों बच्चे हैं, उसके चाचे का लड़का जो है वो उसका ट्रीटमेंट करवा रहा है, उसी के भी पैसे आपने निकलवा लिए, ये मैंने आपसे बिल्कुल अपना हकीकत बोल दिया ना आपसे, और क्या बोलूं, चलो सर रिक्वेस्ट है आपके पास, अगर भेज दोगे तो ठीक है, ये तो भगवान तो देख रहा है, ठीक है, पैसा तो आपके साथ भी नहीं जाएगा, भगवान देख रहा है ना, किसी के विश्वास नहीं करते हो बात तो भगवान पे, ठीक है, नहीं मानते हो किसी को, हाँ नहीं भगवान तो देख रहा है, मैं समझ रहा हूँ, बाकी ये भी तो समझना चाहिए जिसको मैं आपसे बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं होगा, हम 10 नहीं डाल सकते, क्योंकि खाते में आपने सारा खाली कर दिया है, इतने पैसे कोई आए थे बात 50-40 हज़ार था जो आपने निकाल लिया, रात बच्चे को एडमिट करना का, जिसका 2500 इकट्ठा किया गांव से, जिसका 1800 डायलिसिस का किया, 500-400 तेल का लग गया, भैया, आपको 10 नहीं डाल पाओगे तो फिर 40 आपको कैसे मिल पाएगा, ये बोल दीजिए, चलो ठीक है सर, हम तो भगवान पे छोड़ते हैं, वो ही देखेगा आपको, हमारा तो गया, चलो साढ़े नाल पिंड वासी अते परिवारक मेंबर मौजूद आ, उन्होंने गलबात करने की कोशिश करते हैं, की ना जी थोड़ा, डॉक्टर हरजिंदर सिंह, डॉक्टर साहब की गलबात हुई है, जिहड़े पैसे कढ़न दा मामला सामने आया, की है पूरा मामला, बच्चा काफ़ी दिनों तो बीमार है, काफ़ी लगभग 2 महीने हो गया, जिहड़े कि 15 दिन पहले असीं खबर पाई सी नैट ते कि जिहड़े NREV है जां कोई भी समाज सेवी है भी बच्चे दी मदद करन जिन्नी भी वध तो वध हो सकदी है, जिस दौरान 60-70 हज़ार रुपया इकट्ठा होया, 3-4 दिन पहला कॉल आई है कि मैं आर्मी दा अफसर बोल रहा हूँ, मैं वीडियो देखी है ते मैं जिहड़ी बच्चे दी मदद करना चाहुंदा आ, उन्होंने 2 रुपए खाते च पाए है ते नाल ही 2,000 रुपए दे फेक आईडी बना के पाए है, ते उन्होंने एक लिंक सेंड किया है, लिंक जदों मुंडे ने खोलिया है ते उस तो बाद नाल दी नाल 20-20 हज़ार दी दो ट्रांजैक्शन हो गई, 40,000 रुपया निकल चुका है, ते असीं तां ये मंग करदे हां कि जिहड़ा 40,000 रुपया वापस आना चाहिए है,
या कुछ बाहर NRI वीर बैठे आ कोई भी समाज सेवी है बच्चे दे जिहड़े वध तों वध मदद करन तां जो बच्चे नूं दाखल करवा के इसका इलाज करवाया जाए। डॉक्टर साहब हुणे थोड़ी देर पहला दस्या जा रहा कि तुसीं उस फ्रॉड नाल गलबात भी कीती है, की गलबात हुई है उहदे नाल थोड़ी? हुण 5 मिनट पहला उन्हां नाल फोन कॉल हुई है, वीडियो कॉल भी हुई है, बच्चे की कंडीशन उन्हें देखी है, कहिंदे कि मैनूं नहीं पता सी की है, तुसीं सच है जां झूठ है, मैं दोबारा तुहाडे खाते विच पैसे जिहड़े 40,000 रुपए कर दिंदा। कहिंदे 40,000 असीं इकट्ठा नहीं कर सकते, साढ़े भी कितने साइड ते पिया, तुसीं 10,000 होर रुपए सेंड करोगे तो 50,000 रुपये साढ़े को होएगा, तो फिर ही सेंड होएगा, पहला नहीं हो सकता। जिन्होंने रिक्वेस्ट की कि तुम 60,000 रुपये तुम पहला पा दौ, असी नाल दी नाल तुहानू 10,000 रुपये भेज देंगे, तो बच्चे के इलाज वास्ते पैसा चाहिए हूँ है नहीं गा, बाकी वो 10,000 का होर फ्रॉड करना चाहता है, तो असी जरा दोबारा 10,000 रुपया नहीं पाया। NRI वीरां की अपील करनी चाहते? यही अपील है कि जोड़ा बहर बैठे वीर जिन्हें भी है वध तो वध बच्चे की मदद कर, जो कि बच्चा है उनके माँ बाप बाप की जी डैथ हो चुकी है, एक दे 7 साल हो गया, एक दे 9 साल हो गया माँ बाप की डैथ हुई नूं, तो घर भी काफ़ी ज़्यादा टुटा भज्जा पिया, मीह आउण ते कदों भी छत डिग सकती है, पहला भी वीडियो बना के पाई है। साड़ी तो यही मंग है कि वध तो वध जिन्हें भी दानी सज्जन ने इस बच्चे की मदद करन, तां जो एक घर बना सकन ते अपना घर का गुजारा कर सकन, जिन्हें विच 14 साल का बच्चा जो कि 100 रुपए दिहाड़ी ते जाके काम कर रहा है, तो काफ़ी जारी हालत है घर की, काफ़ी माड़ी हालत है घर का गुजारा, जरा आंढ गुआंढ मंग के या रोटी मंग के कम चल रहा है, तो यही रिक्वेस्ट है कि जिन्हें भी पैसे वो तो कोई दे सकता है दान दे सकता है तो जरूर दान करना। जो पिंड डॉक्टर बैठे RMP डॉक्टर जिन्होंने चोला छापे भी कहा जाता है, उन्होंने काफ़ी मदद की है, 25-30,000 रुपए दिता, दिल चंडीगढ़ भी लैके गए हैं, जिन्होंने अपनी गड्डी कराया फ्री जो भी किया, तो कोविड के भी RMP डॉक्टर जो पिंड वाले सब तो अगे आए हैं, वे वे हॉस्पिटल लोगों ने बंद कर दिए से डॉक्टर ने, जोड़े पिंड डॉक्टर ने इन्होंने कोई क्लीनिक नहीं बंद किया कोविड के, जी अपनी है जी है दवाई जो भी दे रहे हैं, जोड़े कह रहे हैं कि पिंड के डॉक्टर बंद होने चाहिए, ये गलत है। सब तो पहला जो भी अगे आते हैं तो पिंड के डॉक्टर ही अगे आते हैं। धन्यवाद। तो साढ़े नाल कुछ होर लोग मौजूद है, उन्होंने भी गलबात करते हैं। ਕਿੰਨਾ ਵੀਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਹਰਜਿੰਦਰ ਜੀ, ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ? ਬੱਚਾ ਜੀ 2 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਡਨੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਜੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੀ। ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਦੱਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਕਿ 40,000 ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਲਿਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਫਰੋਡ ਵੱਲੋਂ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਪੂਰਾ ਮਾਮਲਾ? ਉਹ ਜੀ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਰਾਤ ਦੇ 8 ਕੁ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀਗਾ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ, ਵੀ ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਆ, ਬੱਚੇ ਦੀ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਦੀ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਫੋਨਪੇ ਜਾਂ ਗੂਗਲ ਪੇ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਨੰਬਰ ਸੈਂਡ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਫੋਨਪੇ ਦਾ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਰਿਕੁਐਸਟ ਭੇਜ ਕੇ 2 ਰੁਪਏ ਸੈਂਡ ਕੀਤੇ, ਅਤੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਮੈਂ 40,000 ਰੁਪਈਆ ਉਹਨਾਂ ਕੱਢ ਲਿਆ, 20,000 ਦੇ 2 ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਅੱਗੇ ਚਲੀਆਂ, ਅਤੇ OTP ਉਹਨੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਖੁਲਵਾ ਲਿਆ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਲਾ ਲਾ ਕੇ OTP ਉਹਨੇ ਮੰਗ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਨੀ ਚਾਹੋਗੇ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ? ਮੰਗ ਆਹੀ ਆ ਜੀ, ਉਹ 'ਚ ਹੋ ਸਕੇ ਪੈਸੇ ਬੱਚੇ ਵਾਪਸ ਮੁੜਨ ਅਤੇ ਇਲਾਜ ਹੋ ਜਾਵੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜੀ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਬੱਚੇ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੀ ਨਾਮ ਵੀਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ? ਗੁਰਦਿਆਲ ਸਿੰਘ। ਗੁਰਦਿਆਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਕੀ ਆ ਪੂਰਾ ਮਾਮਲਾ ਅਤੇ ਕੀ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਫਰੋਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਬੱਚਾ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਜੀ, ਬੱਚੇ ਦੀ ਮਦਦ ਲਈ ਅਸੀਂ 2 ਵੀਡੀਓ ਪਾਈਆਂ ਸੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਹੋਈ ਆ, ਮਦਦ ਵੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਪਿੰਡ ਦੇ ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਜੇ ਮੰਨ ਲਓ ਪਿੰਡ ਵੀ ਪੈਸਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਇਲਾਜ ਲਈ ਜੋ ਸਭ ਪੈਸਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਖਾਤੇ 'ਚ ਪਾਇਆ ਸੀ, 1-2 ਵਾਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਲੈ ਵੀ ਗਏ ਹਾਂ, ਬਠਿੰਡੇ ਤੋਂ ਇਹਦਾ ਡਰ ਸਿੰਘ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕਾਲ ਆਈ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਸੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਮਦਦ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਜੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਰਿਕੁਐਸਟ ਭੇਜੀ ਆ ਲਿੰਕ, ਮੰਨ ਲਓ 2 ਰੁਪਏ ਵਾਲਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਲਿੰਕ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲਿੰਕ ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ 'ਤੇ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲੇ ਫੋਨ ਕੀਤੀ ਗਿਆ, ਨਾਲੇ ਲਿੰਕ ਭੇਜੇ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਓਕੇ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਓਕੇ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਹਰਾ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਸਾਰਾ ਹੀ, ਜੋ ਪੈਸਾ ਸੀ 40,000 ਰੁਪਈਆ 20,000 ਕਰਕੇ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ? ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਜੋ ਪਲੋਟ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਫੜਾ ਜਾਵੇ, ਜੋ ਵੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ,
बच्चे दे पैसे वापस हो जाने दा इलाज कराउणा। तां इक वारी तुहानूं बच्चे दे हालात जिहड़े दिखा दिंदे आ, तुसीं देख सकदे हो कि उही बच्चा जिस दे इलाज लई परिवार वल्लों जिहड़े पैसे रखे गए सन कि इस बच्चे का जिहड़ा इलाज करवाया जा सके, पर एक फ्रॉड वल्लों जिहड़ा फोन कॉल के जरिए जिहड़ा 40,000 रुपया जिहड़ा वो अकाउंट विचों कढ लिया गया, तो बच्चा जिहड़ा अज भी गुरदिआं की बीमारी नाल मंजे ते पिया जिहड़ा लड़ रहा बीमारी नाल। परिवार वल्लों अपील की जा रही है कि उस फ्रॉड ते सख्त तो सख्त जिहड़ी कार्रवाई की जाए, ते नाल ही परिवार वल्लों समाज सेवी लोगों ते NRI वीरां अगे मदद की जिहड़ी गुहार लगाई जा रही है कि इस परिवार की मुड़ तो जिहड़ी मदद की जाए ता कि इस बच्चे का जिहड़ा इलाज आ उह करवाया जा सके। फिरोजपुर तो परमजीत पम्मा, ग्लोबल पंजाब TV। हुण तुसी देख सकते हो ग्लोबल पंजाब TV नू, डाउनलोड करो साडी ऐप एंड्रॉयड जां iOS ते फ्री विच, रोकू अते Amazon Fire TV ते जां Apple TV ते। नाल ही देख सकते हो लाइव स्ट्रीमिंग www.globalpunjabtv.com ते।